एक दिन बंटी ने सोचा कि वह फ्रिज में बैठेगा, क्योंकि गर्मी बहुत थी। बंटी चुपके से फ्रिज खोला, अंदर घुसा और दरवाजा बंद कर लिया। अंदर अंधेरा था, लेकिन ठंड का मजा भी आ रहा था। तभी मम्मी आई, फ्रिज खोला और बंटी को देखकर चीख पड़ी, अरे तू यहां क्या कर रहा है? बंटी बोला, मम्मी, एसी खराब था। मम्मी हंस पड़ी, पर बंटी का प्लान फेल हो गया। रात को बंटी ने फिर ट्राई किया, लेकिन इस बार फ्रिज में बस एक ठंडा पानी का बोतल था। बंटी नहीं,